हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। ठीक है, आज देखिए माइक्रोवेव पे देखेंगे। कुछ लोगों ने बताया था कि मैग्नेट माइक्रोवेव हमारा चलता तो है, गर्म भी करता है, सब कुछ सही है, लेकिन आवाज़ आती है। आज हम बताएंगे कि आवाज़ किस चीज़ की आवाज़ आती है, उसको आप आसानी से दूर से कर सकते हैं, उसको ठीक कर सकते हैं। देखिए ये कोरियो का माइक्रोवेव है। ये देखिए मैंने प्लग लगा दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें करंट भी आ गया है, हमने स्टार्ट भी कर दिया है। इधर दिखाइए भैया, पहले आवाज़ करके दिखाइए कि कैसी आवाज़ आती है। आवाज़ जो है, इधर आइए तो दिखाएं हमने। अगर आपका माइक्रोवेव चल रहा है, गर्म भी कर रहा है, आवाज़ आती है अलग से, तो ये पंखा लगा हुआ है यहाँ पे। देखिए जो कि पंखा इस समय चल रहा है, सही कर दिया गया इसको। ठीक है, ये पंखा लगा हुआ है। अगर इसके यहाँ पे आयल होता है, इसके अंदर का आयल अगर सूख गया, इस जगह ध्यान से देखें, इस जगह इसके शाफ्ट में आयल होता है। अगर आयल यहाँ का सूख जाएगा, यहाँ पीछे भी आयल होता है इसके, आयल यहाँ का ऊपर का और नीचे का ऑयल अगर सूख जाएगा तो पंखे की आवाज़ आएगी। आपका चलेगा सब कुछ, लेकिन आवाज़ आएगी। अब कुछ लोगों ने हमसे पूछा है कि ये ट्रांसफार्मर सही है कि ख़राब है, इसके बारे में बताएं। अगर आपको पहचानना है कि ट्रांसफार्मर आपका सही है कि ख़राब है, तो क्या करें आप? सबसे पहले आप यहाँ पे 220 वोल्ट देखें, आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर 220 वोल्ट आता है इस जगह, ठीक है, तो उसको आप क्या करें, इसको थिम्बल को निकाल लें। ठीक है, जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया था। मीटर उठाओ जरा उधर से। देखते रहिए आप लोग ध्यान से, मैं क्या कर रहा हूँ। इसको लगा के प्राल्ट को आप इसको दूर दूर कर दें, ठीक है, कि आपस में स्पार्क ना हो। इसको 5 वोल्ट पे लगा दें। ये मीटर की सुई है। जब स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे फ्लाइमेंट वोल्टेज 3 वोल्ट आने चाहिए। ये देखिए हमारा 3 वोल्ट आ गया है। ये देखिए 3 वोल्ट आ गया है, इसका मतलब हमारा ट्रांसफार्मर ठीक है। ठीक है, इस तरीके से चेक करते हैं। एक तरीका और है, उसमें थोड़ा सा सावधानी बरतनी पड़ती है। अगर आप चाहें तो कर सकते हैं। आपको एक वायर लेके यहाँ बॉडी पे लगाना पड़ेगा इसके, और वो वायर यहाँ पे स्पार्क करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे स्पार्क होगा, लगाते ही बूस्ट बनेगी यहाँ पे। अगर बूस्ट बने तो आप समझ लें ट्रांसफार्मर 100% आपका ठीक है। यही 2 तरीका होता है। दुनिया का कोई भी माइक्रोवेव हो, कोई भी ट्रांसफार्मर चेक करना हो, तो इसी तरीके से चेक किया जाता है। ठीक है दोस्तों, जो आपने पूछा था मैंने बता दिया है। अगर जो आपका आवाज़ करने वाली समस्या थी वो भी बता दिया है। इस पंखे की आवाज़ आती है, सब कुछ सही है, आपका चल रहा है। अगर पंखा चल भी रहा है, गर्म भी कर रहा है, तो भी आवाज़ आती है, तो इस पंखे की आवाज़ होती है। यहाँ पे ऑयलिंग कर दें या बदल दें, ठीक हो जाएगा। ऑयल करने से भी ठीक हो जाएगा, और उसको चेंज कर देंगे तो भी ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो हमारा बस इतना ही है। आप इसको देखें और समझें अच्छे से मैंने क्या बताया है और किस तरीके से बताया है, इसको ध्यान रखें। वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो हमारा अगर पसंद आता है आपको, तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है, और कमेंट के द्वारा अपने सवाल पूछा करें। फ़ोन करके ज़्यादा भाई को परेशान ना किया करें। कमेंट से आप पूछेंगे तो हम उस पर वीडियो बनाकर आपके समस्या का समाधान करने की कोशिश करेंगे। आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे, बताने की कोशिश करेंगे। तो आज का वीडियो यहीं तक था दोस्तों। लोग हमारे पंजाब से भी फ़ोन करते हैं, पंजाब वाले भाई। सर जो है, उनकी आवाज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है, पंजाब वालों की।
ठीक है, बस आज का वीडियो इतनी ही है दोस्तों। नेक्स्ट टाइम फिर मुलाकात होगी आपसे। जय हिंद, जय भारत। जय हिंद, जय भारत।